पापा ने मुझे कपड़े धोने के लिए बोला है। देखो किसी मोबाइल देख रहे मस्त मजे से। अरे पापा के भैंस की आँख मोबाइल तो देख रहे लेकिन इतनी जोर से आग रही। ये लो पापा। अरे अरे चुकली तू ये क्या कर रही है? ये गीला कपड़ा मेरे मुंह पर क्यों रखा? मुझे यहाँ पर कपड़े धोने के लिए बोला है, आप तो खेबड़ी निकाल रहे हो। आगे के बाद जाने से पहले अगर आप भी अपने मम्मी पापा से प्यार करते हो तो बड़ा वीडियो को लेकर के चैनल सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स में उनका नाम लिख दो। अगर आप इनमें से कुछ भी नहीं करोगे तो मैं समझ जाऊंगा कि आप अपने मम्मी पापा से प्यार एकदम दिखावे के लिए करते हो। पापा चलो आपका बहुत बिल आ गया, चलो अब तुम कपड़े धो, चलो साइड में। अरे अरे चिंटी तू कहाँ पर चली रही है? अरे भैया चुपके से हमें मोबाइल चोरी करना है। मैं तो चुपी हूँ, तू चुप हो जा पहले। अरे खड़ूस पापा भी ना देखो मोबाइल के सब पास में लेकर सोए हुए हैं। अरे अरे पापा को तुम्हें क्या करना भाई? ले अबे पापा कुछ नहीं मच्छर था। अरे चिंटी ऐसा भी कोई करता है क्या? मेरे तो जीगा हाथ में कट गया। अरे कुछ नहीं, अपने पापा बहुत ही खड़ूस है लेकिन पीटते भी बहुत है यार।